साल 1996 में स्टैनली कार एलन ने, जो यूएस के रहने वाले हैं, इन्होंने एक पानी से चलने वाली एक मोटर कार बनाई जो 1 लीटर पेट्रोल से 180 किलोमीटर चल सकती थी। लेकिन हुआ वही जिसका सभी को डर था, क्योंकि सफलता पाने के बाद इंसान के बहुत सारे दुश्मन हो जाते हैं। फिर इनको बड़ी बड़ी कंपनियों से धमकियां मिलने लगी कि आप इसको बंद कर दीजिए, और इन्होंने किसी की बात को नहीं माना और स्टैनली मेयर 21 मार्च 1958 को अपने भाई के साथ एक रेस्टोरेंट पर गए, जहां इन्होंने क्रैनबेरी जूस ऑर्डर किया और उन्होंने उसका एक सिप लेते ही अपने गले को पकड़ते हुए रेस्टोरेंट से बाहर निकल गए और वहीं पर उनकी डेथ हो गई।